जगना यूं तो हर दिन जगना पड़ता है, ना चाहते हुए भी। फर्क नहीं पड़ता कि उजाला कहाँ तक आया। सोने और जागने के दरमियान अक्सर ही अपने भीतर के अंधेरों से जूझते हुए सो जाते हैं हर रात, इस उम्मीद के साथ कि अंधेरा खत्म हो जाएगा अगली सुबह, जबकि वो तो पसरा हुआ है अंदर तक कहीं गहरे। उठना रोज की आदत बन गई है। याद नहीं आता कि किसी रोज ना उठा हूं आदतन। जगना और उठना साथ साथ ही चल रहा है जब से याद आता है। अब सोचता हूं अक्सर कि किसी क्षण ऐसा भी हो कि भूल ही जाऊं उठना, अनायास ही किसी सुबह। चलो कि चलना ही निरंतर प्रगति के लिए ज़रूरी है। पढ़ा था कभी कहीं किसी उपनिषद में या किसी ब्राह्मण में। फर्क नहीं पड़ता कि कहाँ पढ़ा गया है ये। अब फर्क तो इस पर पड़ता है कि तमाम परछाइयाँ जो चलती थीं साथ साथ अब नहीं दिखती। कहते हैं कि यह अंत की शुरुआत है। ठहरना, अक्सर रुक ही जाते हैं कदम, हांफती सांसों के थमने तक के लिए, जबकि सांसों का ठहरना ही जिंदगी का ठहरना है। इसलिए सबसे छुप कर करता रहता हूं अक्सर सांसों की गिनती। अब जिंदगी के ठहरने की संभावनाओं की तलाश जारी है अहर्निश। थकना अजीब सी थकन है, मानो सफर का जो रास्ता तय करना था कभी, वो भटक गया हूं। आसपास भी अनजाना सा माहौल है। इस दौर में किसी एक अपने को ढूंढ पाने में लगातार असफल हूं और खींचकर थकता जा रहा हूं। स्याह होती रात और उसमें बुनता सन्नाटा घुसता जा रहा है जहन में। भयावह हो रहा है जीना इस थकन के साथ। सुना था कि इस देश में होती थी हरियाली, पीलापन, लालिमा और नीलिमा भी, पर मुझे चारों तरफ स्याह दिखता है अब। लोग कहते हैं कि मेरी आंखों पर पट्टी बंधी है और मैं मजबूरन देखता हूं हर तरफ काला। कोशिश बहुत की मैंने कि देखूं रंग बिरंगा, पर मनहूसियत साथ नहीं छोड़ती। बस अब आखिरी बार एक गैर मामूली दिनचर्या की तरह सोना चाहता हूं और मुक्त हो जाना चाहता हूं।